तो फ्रेंड्स, सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल टाइपिंग में जो भी बच्चे 40 से ज़्यादा नंबर लेके आए हैं उन सभी को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, जनरल कैटेगरी वाले। और ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वालों को शायद 35 नंबर पे ही बुलाया जाएगा। तो जिन भी बच्चों का क्या कहते हैं नंबर ठीक ठाक आया है और 40 से ऊपर आया है, जो सभी बच्चे टाइपिंग की क्या कहते हैं तैयारी चालू कर दिए हैं। तो जो भी बच्चे टाइपिंग करना चाहते हैं, जिनमें क्या कहते हैं 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग मांगी गई है और बैक स्पेस का यूज उसमें नहीं रहेगा। तो भाई बैक स्पेस के बिना टाइपिंग करना बहुत मुश्किल होती है, वो भी 35 वर्ड पर मिनट मांगा गया है। तो अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। आज उसी के लिए मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि आप लोग कैसे टाइपिंग करें और कैसे आप लोग टाइपिंग निकाल सकते हैं। मुझको भी टाइपिंग करते हुए लगभग 1 साल से ज़्यादा हो रहा है और मेरा भी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का पेपर निकला है। मेरे बहुत ज़्यादा नंबर तो नहीं आए, मेरे 50 मार्क्स आए हैं, लेकिन मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि मेरा भी निकल जाए। तो आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि मेरी दिखा ना स्पीड इस समय 35 आने लग गई है बिना बैक स्पेस के, और 5% मिस्टेक उसमें इग्नोरेबल है। तो मतलब कि आप लोगों को क्या कहते हैं 5% मिस्टेक के अंदर आप लाएंगे 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड से, तभी आप उसको क्वालिफाई कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग को मैं आज टाइपिंग करके दिखाता हूँ कि आप कैसे आराम से टाइपिंग कर सकते हैं। और एक बात और, हाँ, वहाँ पे आपको कोई क्या कहते हैं सिस्टम पे टाइप नहीं करवाया जाएगा। वहाँ पे आपको एक मैनुअली ऐसे मिलेगा, क्या कहते हैं कागज टाइप का, उसमें 350 वर्ड रहेंगे, उसी को देख करके आपको यहाँ पे टाइपिंग करनी है। तो अब मैं आपको जैसे वहाँ पे पेपर आने वाला एकदम एज इट इज वैसे ही करके दिखाऊंगा। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं टाइपिंग करने जा रहा हूँ। ये मेरा वो 350, हालांकि ये 500 वर्ड की क्या कहते हैं वो है, लेकिन मुझको 350 ही वर्ड करने, क्योंकि 10 मिनट में अगर मैं 350 वर्ड टाइप करता हूँ तो 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग हो जाएगी। और जैसा कि आप इधर देख सकते हैं कि मैंने 10 मिनट का टाइमर सेट कर लिया है और 10 मिनट का मैं टाइमर सेट करके करूंगा। और जैसे ही 10 मिनट हो जाएगा तो इसमें एक अलार्म बज जाएगा। सेम टू सेम ऐसी ही टाइपिंग आपको वहां करने को मिलेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं अपनी टाइपिंग को। तो जैसा आप जब देख सकते हैं 10 मिनट की टाइपिंग कंप्लीट हो चुकी है। हाय हाय, इतना सुकून। और इतने वर्ड्स मैंने टाइप किए हैं, जो कि ये वर्ड पैड में टाइप हुआ है। तो इसको गिनने के लिए हम इसको क्या कहते हैं कॉपी पेस्ट करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, तो हमको पता चलेगा कि हमने 10 मिनट में कितने वर्ड टाइप किए हैं। और उसमें जो गलत होता है तो उसमें वो रेड से दिखा देता है कि तो अब कैलकुलेशन वहीं से होगी। इसको हमने कॉपी कर लिया है। अब इसको हम क्या कहते हैं यहाँ से बंद करके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोलेंगे और वर्ड की कोई भी फाइल खोल के उस पर हम लोग मिलाएंगे कि ये कितने वर्ड्स आए हुए हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने 10 मिनट में 420 वर्ड टाइप किए हैं। और ये 420 वर्ड जो टाइप हुए हैं, इसमें अब हम गलती चेक करेंगे अपनी कि कितनी गलतियां हमने की हैं। दिखा दें, ये मिस्टेक हो गई एक, इसको हम लोग बोल्ड कर देंगे। जो रेड से है वो मिस्टेक है, एक हो गई। एक मैंने ये वर्ड टाइप किया है गलत, ये हो गई 2। उसके बाद फिर और कहीं पे ये क्या कहते हैं प्रोबेबल की स्पेलिंग गलत है 3। और उसके बाद फिर ये एम्फेसाइज्ड की स्पेलिंग शायद गलत है 4। और ये टाइम की जगह गलत हो गया है, ये हो गई 5। और ये हो गया रिकॉग्नाइज्ड की स्पेलिंग 6 और रिकॉग्नाइज दोनों जगह गलत दिखा रहा है। मुझको लग नहीं रहा है कि टाइपिंग गलत है, लेकिन फिर भी अगर इसमें रेड दिया हुआ है तो मैं इसको वो करता हूँ। और उसके बाद ये फॉर्मोसा की स्पेलिंग गलत है। उसके बाद फिर ये होप की स्पेलिंग गलत हो गई है। और रिगार्डिंग पंचशीला, यहाँ 3 मिस्टेक हो गई। पंचशीला की स्पेलिंग हालांकि फ्रेंड्स गलत नहीं है, इसमें रेड इसलिए दे रहा है क्योंकि नाम उसमें लेता नहीं है, तो इसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे। एस्टैब्लिश्ड में भी स्पेलिंग सही है लेकिन रेड दे रहा है तो हम लोग कर लेते हैं।
और ग्लास हो गया, और बेसिस की स्पेलिंग गलत है, और अब हम काउंट कर लेते हैं, दा की स्पेलिंग गलत है। तो अब हमारी, और इधर एक इसमें मिस्टेक और ये हो गई। तो जितने बोल्ड हैं इसी तरह आपको भी अपनी मिस्टेक चेक करनी रहेगी कि कितनी मिस्टेक हो रही है। तो अब आइए हम लोग काउंट कर लेते हैं कितनी मेरी मिस्टेक हुई है। आप लोग देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 मिस्टेक माफ है दोस्तों। और अगर आप इन दोनों को भी काउंट कर लेते हैं तो 15 मिस्टेक 16 मिस्टेक हो सकती है, लेकिन ये है नहीं क्योंकि ये नाम है, इसलिए प्रॉपर नाउन है, इसलिए ये ऐसे दे रहा है। तो 14 मिस्टेक में दोस्तों मैं 5% के अंदर हूँ। और 420 वर्ड का 5% निकाल सकते हैं, वो मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ कि कहते हैं लगभग 420 वर्ड का 5%, 21 मिस्टेक माफ थी दोस्तों मेरी, 5 वर्ड। तो 420 वर्ड मतलब होता है 42 वर्ड पर मिनट की मैंने टाइपिंग की है बिना बैक स्पेस के। और सीआरपीएफ में जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिर्फ 35 वर्ड पर मांगा है, और एकदम एज इट इज़ ऐसी ही टाइपिंग मांगा है जैसे मैंने आप लोग के सामने की है। तो अगर आप लोग को कुछ भी हेल्प चाहिए कि मैं अपनी टाइपिंग इंक्रीज़ कैसे करूँ, या टाइपिंग के लिए कुछ भी जानकारी, आपको किसी भी टाइप की मतलब टाइपिंग से रिलेटेड जानकारी चाहिए हो, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिए। मैं आपको पर्सनली जितना भी हो पाएगा आपको मैं बताऊंगा कि कितने टाइम में आपकी कितनी टाइपिंग स्पीड बढ़ेगी, आपको कैसे क्या करना है, क्या नहीं करना है। Yeah.